अस्सलाम वालेकुम यार, की हाल चाल? ठीक ठाक उम्मीद करना भी सारे आज का ब्लॉग आज मैं फिर थोड़े पास नवी वीडियो नाल हाजिर हां। देखो तो मशीन कनक धोना है इधर इतने पिंड बड़ी थोड़ी पूरी वास्ते कतरान लगे थोड़े वास्ते नाल वीडियो बनाने नाल काम करने वीडियो जरूर देखो तो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दो, कमेंट दसो भी किस तरह लगी है। तो हम चलने वीडियो तरह बहुत औखा काम है। तो जी भरियां कट्ठियां कर लिया ने थोड़ी जी, बाकी नाल नाल करी जावांगे थोड़ी जी भरियां ने। गर्मी बहुत ज़्यादा है, रोज़ा भी रखा है, काम भी जरूरी करने पे। अल्लाह खैर करे। ट्रैक्टर वाला गया तेल भरवाने वास्ते, कहना मैं ही मेरे आंदे भरियां कट्ठियां कपड़े शपड़े बिछा दिते हैं सारे। भरियां थोड़ी जी कट्ठियां कर लिया, इधर साइड रह गए बाद कर लांगे नाल नाल कतरांदे भी तुहानूं दिखाने हैं। चलो जी मशीन स्टार्ट, काम शुरू। बहुत प्यारे दाने ने साहब। जी सारी कोतरी गई है कनक, 4-5 भरियां रह गई बस, जी कोतरा रह गए, बाकी सारी कोतर की है। बस मुक गया काम, अल्लाह खैर करे। मैं थले सिटे चोकल जो डिगे ने, क्योंकि रिजक ज़ाया नहीं करना चाहिए, गुनाह होंगे। पैसे भी ज़ाया ही हुए हैं, इतने भी आता किसी काम नहीं होना। मुक गया काम, बस थोड़े रह गया। दाने निकले ना बिचू, और तूड़ी निकली है। अहमद मेरा भांजा कहता वैसे नाल काम कराओ, वीडियो बना देते हो, नाल बोरी लगे ने। जी कनक गई जो सारी कुतर की सारी कनक, हूँ जरा थोड़ा थले रह गया कर लगे बाकी है। हूँ तापड़े ना सुट लगे, जी थले रह गई थोड़ी जी कनक तापड़े ही पा के। लो जी मुक गया, मशीन बंद हो गया काम। उधर वाले भाई ने जिन्हें उदन वीडियो बनाई थी, भी कनक धरान लगे ने। इन्होंने उदन कनक धराई तो फिर कनक धरान लगे, उन्होंने रह गई थोड़ी जी।
सारा काम हो गया। रोही वाली मोगी है भी हूँ अं वेले हो गए हूँ पैली बहा के तो अगू मूंजी दा करने पनीरी लाने तूड़ी निकली है। हवा बहुत ज़्यादा पक्के दी है। परा इधर हो जाओ मशीन बाहर करने लगा हूँ कुतरी गई करना मशीन संगल पाया हुक पाने हुक पै गई वेले काम मुका। लो जी मशीन तुर गई हूँ अं दाने घर रखन लगे तूड़ी तो दाने मैंने दफा जाके देखा मशीन मेरे देर रोजा रखा है घर के दाने लैके मिलेंगे नैक्सट भी तरह के हालात।